हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। तो इस वीडियो में JOA 817 पोस्ट कोड के अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जैसे कि हमीरपुर बोर्ड ने जो टाइपिंग टेस्ट के ऊपर हाई कोर्ट का केस चला हुआ था उसको रिज्यूम कर दिया है। और जैसे कि हम सब जानते हैं कि पिछले साल 2021 26 अगस्त 2021 के बाद सारी टाइपिंग टेस्ट को पोस्टपोन कर दिया गया था। तो अब ये हमीरपुर बोर्ड ने नया नोटिफिकेशन ला दिया है। आप सभी को पता है कि ऑनरेबल हाई कोर्ट के डिसीजन के तहत इस टाइपिंग टेस्ट को रिज्यूम किया जा रहा है और 27 अगस्त 2021 को जिनका टाइपिंग टेस्ट था उनका टाइपिंग टेस्ट अब 1 फरवरी 2022 को होगा। और इसके बाद जिनके भी डेट्स के अनुसार जिनका भी टाइपिंग टेस्ट था तो वो अपने टाइपिंग टेस्ट की न्यू डेट इस नोटिफिकेशन से देख सकते हैं। तो ये लास्ट हमारा 18 सितंबर 2021 को टाइपिंग टेस्ट होना था। तो इस बार जो न्यू डेट निकल के आई है वो 24 फरवरी 2022 है। तो ये जो नई डेट्स है ये 1 फरवरी से लेकर 24 फरवरी 2022 तक ये अब टाइपिंग टेस्ट चलेगी 817 JOA पोस्ट कोड की। तो आप सभी उन सारे कैंडिडेट्स को नोटिफाई कर दें जिनका ये रिटन टेस्ट निकल गया, टाइपिंग टेस्ट होना बाकी रहा है। तो इस वीडियो में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि 817 जो कैंडिडेट्स निकले थे और टाइपिंग टेस्ट जिनके लिए बची है तो उनके लिए बेस्ट ऑफ लक। और अभी वो नई उत्सुकता के साथ इस चीज़ को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर सकते हैं। थैंक यू।